छाती में जो जमा हुआ बलगम होता है, जैसे फीवर होने के बाद जो छाती में बलगम जम जाता है, वो निकल ही नहीं पाता, तो उस बलगम को, जमे हुए बलगम को निकालने के लिए एक्यूप्रेशर में 2 पॉइंट, ये हमारी मिडिल फिंगर का मिडिल ज्वाइंट दोनों के बीच में ये लेना है, इसका भी सेंटर नहीं है। ये है ST 40 नंबर पॉइंट, स्टमक का 40 नंबर पॉइंट। इस पे आपने इस तरीके से स्टार मैग्नेट लगा देना है। ये स्टार मैग्नेट नहीं है तो आप यहाँ पे मेथी दाना भी लगा सकते हो। एक पॉइंट तो ये हो गया। और दूसरा पॉइंट है P6, पैराकार्डियम 6 नंबर पॉइंट है। ये इंडेक्स फिंगर का सेंटर से हल्का सा ऊपर है। ये यहाँ पे भी एक स्टार मैग्नेट लगा दीजिए, जब मेथी दाना लगा दीजिए, जितना भी छाती में जमा हुआ बलगम है सब खत्म हो जाएगा।